हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो हम तुषार की बाइक पे हैं, जिसकी जा रहे हैं एक्सप्रेस वे की साइड। बड़ी गर्मी हो रही है, 8 बजे इतनी गर्मी हो रही है, कुछ नहीं हो। रिएक्शन अच्छा मिल रहे हैं, मालूम है। तुषार की एरो के साथ अच्छी डीप आवाज़ आ रही है। एकदम प्रॉपर वाली साउंड आ रही है। एक तो ये लोग से परेशान हुए, एकदम उल्टा मुंह पे गुजर लो मेरे। कितने स्पीड ब्रेकर बना दिए हैं। एकदम मुंह पे आ जा रहे हैं मेरे कि मैं किधर जाऊं, पता नहीं। मेरे को हाथ दिखा रहा है पीटने का। दो 3 बर्तन ऐड करना है मेरे को। Music is my therapy, dancing is my